आईएमडी जहाँ फोरकास्ट करथिला जे पवन बेग बढ़ी बढ़ी चलो एवं आसंता काली 170 ରୁ 180 किलोमीटर पर्यंत बेगे पवन बहब। आज बर्तमान आम अच्छु राजनगर में यू मात्र 2 ରୁ 3 किलोमीटर दूर रही समुद्र एवं जो लैंडफॉल कर जो धामरा अंचल रही जो लैंडफॉल कर केन्द्रापड़ा जिला को लगी भितरकनिकार किसी अंश से अच्छी से लैंडफॉल कर बर्तमान जहाँ आम ताजा चित्र विभिन्न माध्यम नहींचु जहाँ चित्र रही जो तालचुआ रंगणी बाघमारी और डांगमाल जो 4टी पंचायत रही जो गुड़िक धामरा को निकट में जो लैंडफॉल कर निकट में रही सी अंचल बर्तमान 4टी अंचल जो खालुआ अंचल पानी एक प्रकार पशि सारी एवं जो रास्ता मुख्य रास्ता रही जेहेतु समुद्र उच्चा उच्चा दुआर आसूसी सबू नदीर संजोग समुद्र सहित होती उच्चा दुआर पानी परिमाण बढ़िबारु आउ किसी समय मुख्य रास्ता बुड़ार संभावना सृष्टि होती तेज जहाँ भी होना कहीं बर्तमान कैमेरा पर्सन कहि आउ टे देखापी चित्र जे बर्तमान जहाँ ताजा चित्र रही बर्तमान देखुं जे पवनर बेग केतबेले झुंक मारी अनेक गछ घर भांगुची तो केतबेले शांत हो जाती बात्या पूर्व जो परिस्थिति हवा कथा निश्चित भाव चित्र मध्यम देखिपे जे गछ गुड़िक एक प्रकार हलुची आम अनेक स्थान में जो रास्तार आसापी चेष्टा करूँ प्राय दिन 2टारू वर्तमान पर्यंत देखुचु अनेक स्थान में गछ गुड़िकर जहाँ परिस्थिति देखुचु जे गछ गुड़िक अनेक स्थान में भांगी जाऊँगी ता छड़ा जो राजनगर पंचायत डांगमाला पंचायत बराटिया गाँ रही से गाँव में आम देखी एक बड़ घूर्णिझड़ आसला जहाँ फल 50 ରୁ 60 घर भांगी जार परिस्थिति बर्तमान सृष्टि होती विजयलक्ष्मी निहाती भाव में आम संतोष देखिपु जे किभली भाव में बर्तमान बात्या यास निकटतर होउछि एवं केन्द्रापड़ा तार प्रभाव परिलक्षित होउछि जेमति आपण सूचना देउतले।